हेलो दोस्तों, मैं शैलेश मिस्त्री हूँ। मेरी चैनल टेक एट 62 में आपका स्वागत है। मैंने मार्च 21 में लिथियम आयन बैटरी चार्जर कम रिचार्जेबल लाइट बनाई थी। उस लाइट के चार्जर मॉड्यूल TP4056 का माइक्रो USB पोर्ट अलग हो गया है। उसे कैसे रिपेयर किया है वो मैंने इस वीडियो में दिखाया है। अगर आप वो बैटरी चार्जर कम रिचार्जेबल लाइट बनाना चाहते हैं तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। देखिए, ये चार्जर मॉड्यूल TP4056 का माइक्रो USB पोर्ट अलग हो गया है। हम इसे फिर से लगाने की कोशिश करेंगे। ये USB पोर्ट मॉड्यूल के साथ जहां कनेक्ट था वहां पे सोल्डर पेस्ट लगाएंगे। अब सोल्डरिंग आयन की मदद से थोड़ा सा सोल्डर लगा देंगे। अब USB पोर्ट पर भी वो मॉड्यूल के साथ जहाँ कनेक्ट था वहाँ पे पेस्ट लगा के थोड़ा सा सोल्डर लगा देंगे। अब USB पोर्ट को अपनी सटीक जगह पर रख के एलिगेटर पिन से जकड़ लेंगे ताकि अपनी जगह से हिले नहीं। अब सोल्डरिंग आयन को दोनों के जॉइंट के पास रखेंगे ताकि दोनों का सोल्डर पिघल के एक होके चिपक जाए। उसी तरह दूसरी तरफ भी कर देंगे। अब एलिगेटर पिन को निकाल लेंगे। देखिए, ये बराबर लग गया लगता है। चलो इसे टेस्ट कर लेते हैं। मैं मोबाइल चार्जर लगाता हूँ। ब्लू लाइट तो जल गई है। लिथियम आयन बैटरी भी लगा के देखते हैं। देखिए, बैटरी लगाते ही लाल LED जल गई, मतलब बैटरी चार्ज हो रही है। तो इस तरह हम अलग हो गए USB पोर्ट को फिर से लगा सकते हैं। अगर आप लिथियम आयन बैटरी चार्जर कम रिचार्जेबल लाइट बनाना चाहते हैं तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में दी हुई है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।